सही भाइयों को दिल से राम राम। और ये अपने पास एक महिंद्रा की KUV 100 आई थी पेट्रोल की। और इसकी जो गाड़ी चलने में नॉइज़ ज़्यादा कर रहा था सस्पेंशन, जिसकी वजह से कस्टमर को डिस्टर्ब हो रहा था बहुत, और नॉइज़ ज़्यादा आ रही है। और ये नॉइज़ से जो इसकी सस्पेंशन आर्म है, इसकी जो गोली होती है, जो चिमटी गोली भी कहते हैं इसको, ये कट गई थी। देख रहे कितनी प्ले हुई है इसके अंदर। ये हमारे लेफ़्ट और राइट के दोनों चिमटे खोले हमने। इसके अंदर इतनी प्ले है ना, बहुत ज़्यादा नॉइज़ हो रही है, जिससे कस्टमर ज़्यादा परेशान हो रहा था। और हमने फ़िलहाल अभी चिमटे खोले हैं तो इसके देखिए क्या कंडीशन है। और ये हम ले गए नई गोली, जो पार्ट से होता है नई गोली चिमटे की, वो नई हम प्रेस से निकलवा के, जो प्रेस होता है, प्रेस खरादी होते हैं, जो खराद से निकलवा के इसको, और ये नई गोली डलवा रहे हैं। ये टेलब्रॉस की जेन्युइन गोली है। आप महिंद्रा नाम ले तो टेलब्रॉस भी लगवा सकते हैं, अच्छा ब्रांड है। और इसी वजह से नॉइज़ ज़्यादा आ रही थी। और ये बहुत हार्डली होती है, और ख़ुद डालने की कोशिश ना करें, ये खराद पे ठुकती है। और मकैनिक भाई कुछ अपने आप भी डाल लेते हैं, ऐसी बात नहीं है, बट जो प्रॉपर खराद से होती है वो प्रॉपर से ही होती है। प्रॉपर फिटिंग, जो दवा जो प्रेस होती है उससे दवा बनता है इसका। और जब भी कोई नॉइज़ न्यूज़ आए गाड़ी के अंदर, तो अपने जो सस्पेंशन की जो चिमटे गोली होती है, सस्पेंशन आर्म, उसको चेक करें। और ज़्यादातर ये गड्ढे में या बूट फटने से इस वजह से प्रॉब्लम आती है इसके अंदर। ये देखिए, और ये हमने नई गोली ठुकवाई है इसके अंदर। ये बहुत प्ले थी इसके अंदर। ये गोली खाली गोली नहीं है इसके अंदर गाड़ी में। वो देखो, ये हाथ से हिल भी नहीं रही है मेरे से। और ये पुरानी वाली देखना आप, ये देखो कितनी प्ले है इसके अंदर। अंगूठे से महसूस हो रही है, तो देखो प्ले ऊपर नीचे हो रही है, अंदर से पूरी डैमेज हो चुकी है। तो जब भी नॉइज़ वगैरह कुछ लगे तो सस्पेंशन गोली अपनी चेक कराएं। सस्पेंशन में गोली कट जाती है तो गोली गोली डलाएं, चेक कराएं। ओके भाई साहब, धन्यवाद सही भाइयों से। और लाइक एंड सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करना प्लीज़। ओके, थैंक यू गाइस।